इधर कौन मारेगा? ताकत इधर ही तू मारेगा? नहीं गाड़ी मारेगी। ये गाड़ी मेरे को मार देगी। और क्या आराम से ये गाड़ी मेरे को मार देगी के लेटा देगी पूरे गार्डन में। इसकी आई है ये। रास्ता निकाल। ये लोग कह रहे हैं रस्सी अगर उससे बांध दो वो खींच देगी। अबे ले बांध दे, ठीक है ना? कुछ चीटिंग नहीं करी है, एकदम बढ़िया। खींच दे भाई, खींच दे। हाँ है तूने साला ये वीडियो में नहीं जाएगा, ये वीडियो में नहीं।